तो ये है वो रोड और इस साइड में है बालीपारा और इस साइड कहीं जाता है भालुकपोंग। इस साइड में लगता है नामेरी नेशनल पार्क। ये इस साइड बहुत दूर तक एक पूरा वाइल्ड है, फॉरेस्ट है और वो पूरा उसका नाम है नामेरी। तो ये नामेरी नेशनल पार्क है और ये एक नदी है इसके बीच में। थोड़ा और आगे जाके वहाँ पे भालुकपोंग में एक दूसरी नदी है और वहाँ का पानी बहुत साफ़ है। ये देखो एक प्यारा सा घर है और बिल्कुल ग्रीन ग्रीन है, बीच में बना हुआ है, चारों तरफ बिल्कुल पेड़ पेड़ है उसके। कितना शानदार है। भालुकपोंग अभी भी यहाँ से 30 किलोमीटर है और उस ऑटो वाले ने मुझे यहाँ इस छोटी जगह पर छोड़ा है। अगर आपको किसी डायरेक्ट ऑटो या मैजिक से जाना हो तो यहाँ पे मैजिक चलती है डायरेक्ट जो भालुकपोंग तक जाती है। भालुकपोंग लगभग 36 किलोमीटर है बालीपारा से। जब मैं गर्मियों में आया था और ये जगह सूखी हुई थी तो बहुत ही शानदार था, नदी तक बिल्कुल जाने का रास्ता था। और अभी जहाँ रास्ता है फील्ड है, बिल्कुल ग्रीन फील्ड है पर पानी भरा हुआ है और लगभग ये मांग चलो कि 1 फुट से ज़रा सा कम इतना पानी है पूरा नदी तक। उधर वहाँ सामने की तरफ से ट्रेन रूट है और बिल्कुल ऐसे जंगलों के अंदर से ट्रेन जाती है। सामने से एक ट्रक आ रहा है और मैं कोशिश करता हूँ लिफ्ट लेने की, देखते हैं मिलता है या नहीं। लगता है वो तकरीबन 6 किलोमीटर है आगे और रेलवे स्टेशन गामिनी। बारिश चारों तरफ हो रही है और लिफ्ट नहीं मिल रही है। तकरीबन 6 किलोमीटर है अगला रेलवे स्टेशन। मैं सोच रहा हूँ कि वहाँ तक चला जाऊँ, इसके बाद ट्रेन ले लूँगा। और बहुत तेज़ बारिश होने लगी, बहुत तेज़ बारिश हो रही है। कोई लिफ्ट नहीं है। अगर छाता ना होता तो बुरा हाल हो जाता। तो यहाँ पे नॉर्थ ईस्ट में बहुत बारिश होती है और वैसे भी ये बारिश का मौसम है। ऐसा पहली बार है कि मैं बारिश के मौसम में हिचहाइक कर रहा हूँ और कोई लिफ्ट नहीं देगा। मतलब 2-3 कारें गई पर लिफ्ट का कोई नामो निशान नहीं है। तो मुझे नहीं लगता कि लिफ्ट मिलेगी और लगता है कि ट्रेन छूट जाएगी। मतलब यहाँ से जो भालुकपोंग जाती है ट्रेन वो तो लगता है छूट जाएगी। ऑलमोस्ट 20 मिनट में आने वाली है और 6 किलोमीटर जाना है मुझे। ये देखो सामने खूब बारिश हो रही है चारों तरफ और कोई गाड़ी नहीं है। मैं छाते बारिश में हिचहाइक कर रहा हूँ बारिश में हिचहाइकिंग पर ये जगह बहुत खूबसूरत है। इस साइड में पता नहीं क्या ये कुछ जंगल जैसा है पर ये बहुत ही अच्छा लगता है, दूर तक है ऐसे। और ये पता नहीं क्या कोई किस चीज़ के पौधे हैं। अच्छा एक और बात है, यहाँ पे ऑर्चिड बहुत है। मतलब कि कई हज़ारों किस्म के फूल होते हैं ऑर्चिड में और वो यहाँ भालुकपोंग में है।
वो उस साइड में कामेंग नदी है और पूरा भर गई है फुल एकदम। तो बारिश की वजह से पूरा एकदम भरा हुआ है, उस साइड पूरा कामेंग दिख रहा है। और उस साइड में ना वो जो नेशनल पार्क है नामेरी, वो उसके उस साइड में है। हम लोग वहाँ रोड से इधर आए हैं और ये है कामेंग नदी। गर्मियों में जब मैं आया था तब ये काफ़ी छोटी थी और पूरा कैंपिंग लायक जगह भी था। अब तो देखो कितना फ्लड है यहाँ पे, एकदम फ्लड जैसा हो गया है। इसने पूरा काट दिया है इस पूरे घाट को और इस साइड पूरा ऐसे काटता हुआ पूरा चला गया है। वो सामने की तरफ है नामेरी नेशनल पार्क और ये पूरा नेशनल पार्क है उस साइड भी। वहाँ ऐसे ये कामेंग नदी होते हुए पूरी अंदर चली जाती है। हम लोग यहाँ देखने आए थे इस नेशनल पार्क को और अचानक से बहुत तेज़ से बारिश होने लगा, तो पूरा यहाँ पे जो नदी है ये पूरा भर गई है और हम लोग जा रहे हैं सीधा रोड पे। बहुत तेज़ बारिश हो रही है। हमारी गाड़ी वहाँ सामने खड़ी है और एकदम से फिर बारिश हो रही है। ये एक ब्रिज है और मैं आपको दिखाता हूँ वो जो रूट है ट्रेन का। इस साइड वो ट्रेन रूट है और ये भालुकपोंग जाता है और बहुत ही खूबसूरत है। नीचे एक वाटर स्ट्रीम है जो नीचे की तरफ से जा रहा है। ये वो रोड है जो भालुकपोंग जाता है और बिल्कुल पैरेलल चलते हैं रोड और रेल दोनों। कितना गजब की जगह है ये, बहुत खूबसूरत है। और इस साइड ये जो नदी है, जो ये वाटर स्ट्रीम है, ये कामेंग नदी में जाके मिल जाता है। तो ये पूरा जगह मैं आपको ये दिखाना चाहता था कि कितना खूबसूरत है।